हेलो दोस्तों, एसके इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मेरे सामने आप इंटेक्स का एक होम थिएटर देख रहे होंगे। ये टावर होम थिएटर सिस्टम है। इसके अंदर जो प्रॉब्लम है दोस्तों, इसके जो साउंड है वो काफी ज्यादा लो हो गया है। और ग्राहक का ये कहना था कि ये कभी कभार हो जाता ठीक, लेकिन फिर उसके बाद ठीक नहीं हुआ। मैंने उसको ऑनलाइन सजेशन दिया। उसने क्या किया कि ये जो टोन होते हैं, मतलब वॉल्यूम, बेस, ट्रबल, ये उसने सारी चीज चेंज करके देख ली। उसके बाद भी मतलब लो साउंड की प्रॉब्लम है। फिर आ जाते हैं फ्रंट साइड पे। फ्रंट साइड पे उसने ये कार्ड भी डाल के देख लिया, डिजिटल वाला। इस कार्ड को डालने के बाद भी इसके अंदर लो साउंड रहा। फिर उसने देखा कि भाई वायरिंग वगैरह एक बार देख लेनी चाहिए, तो वायरिंग भी उसने चेंज करके देख ली। फिर उसके समझ में नहीं आया, जब मेरे पास वो लेके आया। चलिए मैं पहले ऑन करके दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए मेन पावर कोड लगी हुई है, और इसका मॉडल नंबर आप देख लीजिए पहले यहाँ पे। ये इसका मॉडल नंबर इंटेक्स IT 11500 SUF, इसका ये मॉडल नंबर है। और सेट यहाँ पे आउटपुट के स्पीकर और इनपुट के स्पीकर दोनों, मतलब जो इसके अंदर स्पीकर है, सेम प्रॉब्लम बना रहा है। चलिए भाई, पीछे तो वॉल्यूम का कोई मैटर नहीं, साइड में आ जाते हैं। तो यहाँ से हम सेट को ऑन करते हैं। सबसे पहले सीरीज बोर्ड में है, ये हमने ऑन कर दिया। तो देखिए एक बहुत ही धीमा साउंड आया, शायद आप उसे ना सुन पाए। मैं अभी सॉन्ग प्ले करता हूँ। ये देखिए, आपको सुनाई दे रहा होगा, बहुत ही माइनर माइनर। देखिए यहाँ पे आवाज देखिए, टोन की तरफ दिखाइए सर। ये देखिए, ये यहाँ से बिल्कुल जीरो करता हूँ, यहाँ देखिए बिल्कुल फुल है। ये देखिए, और यहाँ पे ट्रेबल ही फुल है, बेस ही फुल है। ये देखिए, कोई भी मतलब इससे फर्क नहीं पड़ रहा। और यहाँ तक कि देखिए इसकी भी आवाज फुल है एकदम, बिल्कुल 50 है। अगर मोबाइल से कनेक्ट होता मंदी होती तो यहाँ से फुल करने पे मोबाइल की भी ऑटो तेज हो जाती है। उसने वायरिंग वगैरह सारी चीज देखी। तो अब चलिए सबसे पहले दोस्तों हमें इस पैनल पे काम करना होगा। पहले इस पैनल पे आएंगे हम अपनी तरफ से। तो हम इसे यहाँ पे दोस्तों से सबसे पहले बंद करते हैं। बंद करने के बाद इसे यहाँ पे लेटा लेते हैं। ये हमने यहाँ पे लेटा लिया। पहले इस पैनल की टर्म एंड कंडीशन जानते हैं। इस पैनल में क्या होता है, इसमें हमारी इनपुट और आउटपुट और हमारी इसमें चलाने के लिए वोल्टेज, ये सारी चीज ठीक है नहीं है वो चीज देखेंगे। तो इसे यहाँ से खोल लेते हैं जल्दी से, क्योंकि यहाँ से खोलना इजी है, बैक साइड से खोलना थोड़ा सा डिफिकल्ट है इसके मुकाबले। वैसे हमारे लिए कोई डिफिकल्ट नहीं है, हम तो खोल देंगे एक सेकंड में। पर यहाँ से अभी से हम खोल लेते हैं। ये हमने इस तरह से यहाँ से खोल लिया। देखिए इसमें यहाँ पे कुछ कनेक्टर दिए होते हैं, आप देख सकते हैं। एक कनेक्टर हमारा ये है, ये कनेक्टर है। यहाँ पे दोस्तों ये 3 वायर ये हैं, 3 वायर ये हैं। अब इसमें देखेंगे कि यहाँ पे जो अंदर लिखा हुआ है माइनस प्लस ग्राउंड लिखा हुआ है, यानी कि ये माइनस प्लस ग्राउंड, इसको चलाने के लिए, सर्किट को पूरे को चलाने के लिए 3 वोल्टेज, मतलब 2 वोल्टेज की जरूरत पड़ती है। प्लस के 12 वोल्टेज, माइनस के 12 वोल्टेज, और इसमें ग्राउंड वोल्टेज। तो ये होती है इसमें इन वाले वायर में। और ये इसकी ऑडियो की वायर है, ठीक है। इसमें दूसरी लगा रखी होंगी। अब तो इसमें कनेक्टर के द्वारा कोई और सी लगा रखी है, आप देख सकते हैं। तो इसमें ये वोल्टेज हमारी इक्वल है नहीं है, सबसे पहले ये चेक करेंगे। और यहाँ से जो आउटपुट जा रही है उस पर अच्छे से साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर यहाँ पे हाथ लगाने पे साउंड अच्छा आ रहा है तो समझ जाएंगे कि भाई ये मेन बोर्ड इसका ठीक है। अभी आप समझना इस चीज को, मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। जैसे अभी हमें ये पता लग जाएगा ये इस बोर्ड का फॉल्ट है, या हमारे कार्ड का फॉल्ट है, या हमारे बैक साइड में जो मेन कार्ड लगा हो उसका फॉल्ट है। तो उसके लिए क्या पहचानेंगे, यहाँ से जो हमारी ऑडियो आउट हो रही है ना, इन 2-3 पॉइंटों से, यहाँ पे 6 पॉइंट है टोटली। देखिए ये 3 पॉइंट ऑडियो के, ये 3 पॉइंट सप्लाई के, और ये 3 पॉइंट है इनपुट। इसमें लिखा हुआ है साफ साफ इनपुट, यहाँ से IN, ये IN। तो ये हमारे कार्ड के हैं। तो हम सबसे पहले कार्ड की यहाँ से पिन हटाएंगे, और यहाँ पे क्या करेंगे, इन पे हाथ लगा के देखेंगे कि हमारा स्पीकर भरभरा रहा है कि नहीं भरभरा रहा है। चलिए यहाँ इसे प्लग ऑन करते हैं। ऑन किया। इतना करने के बाद दोस्तों हमें करना क्या है, एक चिमटी सी लेनी है हल्की सी। यहाँ से हमें यहाँ इस पे क्लिक टच करके देखना है। ये देखिए, यहाँ भी कोई साउंड नहीं आ रहा, जबकि यहाँ आना चाहिए था, क्योंकि यहाँ से डायरेक्टर वॉल्यूम भी बढ़ी हुई है, ठीक है। अब यहाँ पे वॉल्यूम हो कि बीच वाली पिन पे देखते हैं। अगर बीच वाली पे हो रहा है तो समझ जाओ दोस्तों सर्किट ठीक है। अगर बीच वाली पे नहीं हो रहा तो सर्किट खराब है। ये देखिए इतनी हाई साउंड नहीं आ रहा जैसा आना चाहिए था। ये देखिए, बीच वाली से भी, ये देखिए। तो इसका मतलब सर्किट के अंदर कोई प्रॉब्लम है, या तो इसे वोल्टेज पूरी नहीं मिल रही, रिक्वायर वोल्टेज जो है, या इसके अंदर दोस्तों सर्किट में कोई प्रॉब्लम है। चलिए यहाँ से मल्टीमीटर लिया हमने। मल्टीमीटर लेने के बाद दोस्तों यहाँ पे ये 3 वायर है हमारी सप्लाई के। बीच वाला ग्राउंड होता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्राउंड। और साइड वाला दोस्तों माइनस की वोल्टेज है, माइनस के 11.64 आ रही है, सही है। 12 होनी चाहिए थी, कोई बात नहीं इससे। और यहाँ पे जस्ट बराबर में प्लस वोल्टेज होनी चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्लस वोल्टेज आने रही। साइड देखिए सर, बिल्कुल करीब से दिखाइए। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से लगी हुई है तार भी, ये देखिए।
लेकिन मल्टीमीटर में कोई वोल्टेज नहीं है, यानी कि इस पे सर्किट पे प्लस वोल्टेज ही नहीं आ रही है। और जब तक इस सर्किट पे प्लस माइनस वोल्टेज इक्वल नहीं आएगी, जब तक हमारा सेट नहीं चलेगा। तो यहाँ से इसे कर लेते हैं हम बंद। तो यहाँ से तो कोई इश्यू नहीं है। अब मेन बोर्ड पिछले पे चले जाते हैं। अब इसके मेन बोर्ड पे आ जाते हैं। इसको हम बैक साइड से आते हैं यहाँ से, क्योंकि दोस्तों अभी इसको चलाने के लिए जब तक इक्वल वोल्टेज नहीं आएगी, जब तक हमारा सेट कहाँ से चल जाएगा। तो हमने इसे बैक साइड पे आ गए। इसकी बैक साइड पे आने के बाद इसके सारे पेज खोल लेते हैं यहाँ, और अभी इसकी वोल्टेज देखेंगे कि आ रही है नहीं आ रही है। क्योंकि अगर वोल्टेज ही नहीं आएंगी तो सीधी सी बात है, हमारा कार्ड कहाँ से काम करेगा, मतलब ऑडियो सेक्शन कहाँ से काम करेगा ये। क्योंकि इसे चलाने के लिए -12 और +12 वोल्टेज की जरूरत पड़ती है। तो इसे हम यहाँ से निकाल लेते हैं। एक पेज और लगा हुआ है इसके अंदर। वीडियो को दोस्तों लास्ट तक देखना, और जो चैनल पे हमारे नए सब्सक्राइब जरूर कर लेना। काफी मेहनत करके आपके लिए वीडियो बनाते हैं। तो हमने ये कार्ड को यहाँ से बाहर निकाल लिया। तो देख सकते हैं दोस्तों कार्ड बाहर निकल चुका है। थोड़ा सा इसे सीधा कर लेते हैं, कोशिश करते हैं सीधा करने की, कोई वायर ना टूटे। तो अगर कोई वायर इसके अंदर अड़ा हुआ हो तो हम देख लेंगे उसको। यहाँ से आ रहा है, इसको यहाँ से सीधा कर लेंगे। तो यहाँ से चलो यहाँ आ जाते हैं। देखिए ये हमारा कनेक्टर यहाँ लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे दोस्तों हमारी माइनस वोल्टेज, ये ग्राउंड और ये प्लस वोल्टेज। आपको कि हमें कैसे पता लगा, क्योंकि दोस्तों इससे पहले जो हमने वीडियो बनाई थी सर्किट की पूरी डिटेल दी थी। नहीं भी पता तो यहाँ से हमें सप्लाई से पता लग रहा है। यहाँ पे देखिए एक रेगुलेटर आईसी यहाँ पे लगी हुई है, एक रेगुलेटर आईसी यहाँ लगी हुई है। तो ये प्लस वोल्टेज के लिए, एक में ये माइनस वोल्टेज के लिए। और ये सीधी पिन यहाँ आ रही है। देखिए यहाँ से माइनस वोल्टेज आउट होती है, ये देखिए यहाँ से, और यहाँ से जस्ट इसका आगे प्लस वोल्टेज आउट होती है। चलिए सेट को ऑन करते हैं और वोल्टेज कंफर्म करते हैं। तो सेट को ऑन करेंगे, यहाँ पे प्लग लगाया। तो हमने पहली प्रोब हमने यहाँ पे ग्राउंड कर देनी है, और पहली वोल्टेज चेक करते हैं। वही माइनस के 11 पॉइंट कुछ वोल्टेज, ठीक है ना। अब यहाँ पे फिर प्लस वोल्टेज चेक करते हैं। ये देखिए प्लस वोल्टेज आ ही नहीं रही है। अब प्लस वोल्टेज कहाँ से आ रही है, आप देख सकते हैं यहाँ पे एक रेगुलेटर लगा हुआ है। ये देखिए यहाँ पे रेगुलेटर लगा हुआ है। इस रेगुलेटर को चलाने के लिए यहाँ से आती है ज्यादा वोल्टेज, और यहाँ पे आउटपुट में मिलती है 12 वोल्ट। तो ज्यादा वोल्टेज चेक करते हैं इसकी आ रही है नहीं आ रही है। तो ये देखिए इसकी ज्यादा वोल्टेज ही नहीं आ रही है। और ज्यादा वोल्टेज यहाँ पे क्या है, यहाँ से यहाँ तक एक 2 रेजिस्टेंस लगी होती है। देखिए माइनस वोल्टेज की दिखाता हूँ, माइनस की 30 वोल्टेज, और यहाँ से प्लस की 30 वोल्टेज। ये देखिए, और यहाँ से यहाँ तक जो रेजिस्टेंस लगी हुई है उसको अब चेक करेंगे। क्योंकि दोस्तों अगर रेजिस्टेंस हमारी खराब हो गई, टूट गई होगी, ओपन हो गई होगी, तो दिक्कत आ जाती है। तो यहाँ से पहले सर्किट को करते हैं ऑफ। तो यहाँ पे 2 रेजिस्टेंस लगी होती हैं, आप देख सकते हैं। ये 2 रेजिस्टेंस है। एक यहाँ पे हिल सी रही है, देखिए ये देखिए, ये देख सकते हैं ग्लू ने यहाँ पे इसको गंदी तरीके से, मतलब इसको खराब कर दिया। यहाँ पे ग्लू लगी हुई है और ये गल चुकी है। तो चलिए इसे यहाँ से ओपन कर लेते हैं इस रेजिस्टेंस को। ये देखिए यहाँ से गल चुकी है ये रेजिस्टेंस। ये देखिए ये हमने दोस्तों यहाँ से ओपन कर दी है। अब यहाँ से थोड़ी सी ग्लू साफ करके इसकी सोल्डिंग दोबारा करेंगे। देख सकते हैं दोस्तों फॉल्ट हमारा कहाँ पे मिला इसके अंदर। ठीक है, यहाँ पे देखिए सोल्डिंग एक बार हमने साफ कर ली। अब इस रेजिस्टेंस को चेक कर लेते हैं। इसकी दूसरे वाली जो लैग है यहाँ पे, इस पे पिन पे तार लगाएंगे। यहाँ पे देखिए इसकी वैल्यू को एक बार चेक करेंगे। ये देखिए 100 ओम की रेजिस्टेंस है, 92 आ रही है। ठीक है, तो हम यहाँ पे इसको दोबारा से अच्छे से लगाएंगे। एक बार सर्किट को सीधा कर लेंगे थोड़ा सा सुविधा अनुसार। जैसे सिस्टम चलता रहता है तो ये बड़ी बड़ी जो चीजें होती हैं ना, ये हिल जाती हैं, इसलिए इनकी सोल्डिंग वगैरह दोबारा करनी पड़ जाती है हमें। ये देखिए यहाँ पे प्रिंट भी फटा हुआ है। रीजन क्या है, या तो ये कस्टमर का गिर गया होगा कभी। तो अब यहाँ से इसकी सोल्डिंग करते हैं। ये हमने सोल्डिंग कर दिया, आप देख सकते हैं। अब एक बार वोल्टेज कंफर्म कर लेते हैं। ये देख सकते हैं दोस्तों प्लस के 12 वोल्टेज यहाँ पे बिल्कुल सही आ गए हैं। मीटर में दिखाइए सर। ये देखिए प्लस के 12 वोल्टेज, ठीक है। अब माइनस के वोल्टेज देख लीजिए वहीं के वहीं। ये देखिए यहाँ पे माइनस के वोल्टेज है। तो हमारी वोल्टेज यहाँ से बन चुकी है। तो दोस्तों बैक सर्किट तो हमारा कंप्लीट हो चुका है।
इसको तो कर देते हैं यहाँ से बंद, यानी कि जो हमारी वोल्टेज नहीं आ रही थी वो तो हमारी बन चुकी है। तो दोस्तों हमारा यहाँ से तो फॉल्ट हो चुका, अब क्लियर। अब आ जाते हैं आगे की सेक्शन पे। अभी देखना कैसे कैसे रिपेयर हो रहा है एकदम बढ़िया तरीके से। यहाँ से इधर से लगाएंगे, ये उल्टी तरफ से है, कोई नहीं, पीछे से देखने में सब एक ही रहता है और उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बस देखने में थोड़ा दिक्कत बनेगी। तो अब यहाँ पे दोस्तों ये इतना वोल्टेज चेक करने के बाद अब आपको आ जाना है आगे की तरफ। आगे की तरफ क्या करना है अभी आपको दिखाऊंगा, क्योंकि ये सारे स्टेप आप कंप्लीट करते हो, वरना यही वीडियो छोड़ के चले जाओगे तो आपका नुकसान है। वीडियो इसलिए कहता हूँ लास्ट तक देखा करो, कुछ ना कुछ नया अच्छा सीखने को मिलेगा आपको। तो चलिए यहाँ पे फिलहाल हमने ये पेच लगा दिए। अब आ जाते हैं यहीं के यहीं, यहाँ पे हमारे जो साइड वाला पैनल है इस पे। अब इस पे साइड वाले पैनल पे जो वॉल्यूम पे हमने साउंड चेक करा था वो एक बार साउंड चेक करेंगे सेट को ऑन करके। यहाँ से निकालते हैं, निकालने के बाद वही जैसे हमने बताया था बीच वाली पिन से, ये देखिए वॉल्यूम भी सही है, मैंने पहले भी बढ़ा घटा के देख लिया था। देखिए अब साउंड आ रहा है और इस पे देखते हैं, ये देखिए जबकि यहाँ साउंड नहीं आ रहा था। तो कार्ड का कनेक्टर फिर से वापसी लगा देते हैं जो हमने हटाया था, ये लगा दिया हमने साउंड। अब इसके अंदर साउंड प्ले करके देखते हैं। अभी फोन से साउंड ऑन करते हैं, ये देखिए, ये देख सकते हैं आप कितनी तेज आ रहा है साउंड। यहाँ से आवाज मंदी करते हैं, सीरीज बोर्ड में लगा हुआ है क्योंकि ये। अब यहाँ से आपको फिर से वोल्टेज दिखा देते हैं, वोल्टेज आई है नहीं आई है। तो ये देखिए दोस्तों जो हमने वोल्टेज आपको दिखाई थी, यहाँ पे ऊपरले वाले पॉइंट पे वोल्टेज नहीं आ रही थी, वोल्टेज दिखाते हैं आपको। ये देखिए प्लस के 12 वोल्टेज आ चुकी है, नीचे दिखाते हैं यहाँ पे माइनस के 12 वोल्टेज के आसपास है, जो कि दोस्तों बिल्कुल अब करेक्ट है। अब यहाँ से इसके 1-2 पेज लगाते हैं और अभी आपको टेस्टिंग करा के दिखाते हैं इसकी। अभी आपको चला के दिखाते हैं दोस्तों, इस तरह से रिपेयर करना है आपको। अगर आपके पास भी कोई आए, स्टेप बाय स्टेप रिपेयर करना है तो उसमें आप एकदम अच्छे से कर पाओगे। अगर आपने स्टेप बाय स्टेप रिपेयर नहीं कर पाए तो दिक्कत होती है। उसमें क्या है, आप थोड़ा सा ये दिक्कत में आ जाओगे कि भाई कहाँ पे करें, अब चेक कहाँ पे करें, क्या चीज चेक करें। तो चलिए सिस्टम को ओपन कर लेते हैं, उठा लेते हैं और अब इसको हम दोस्तों लगाते हैं डायरेक्ट। तो हमने डायरेक्ट लगाया और सेट को ऑन किया, ये देखिए ब्लूटूथ बोल चुका है। तो ये इसे ऑन करते हैं, ये देखिए तो हमारा सेट जो है एकदम प्रॉपर बढ़िया तरीके चल रहा है। जो दोबारा देखिए, तो देखिए दोस्तों वॉल्यूम मंदी कर लेते हैं। वॉल्यूम मंदी देखिए काम पूरा कर रहा है, देखिए मतलब सारा काम प्रॉपर तरीके से कर रहा है। दोस्तों अब सेट को कर लेते हैं बंद। काफी मेहनत करके हमने दोस्तों वीडियो को बनाया, एक वीडियो को लाइक तो बनता है और जो चैनल पे नए सब्सक्राइब जरूर कर लेना। थैंक यू, जय हिंद, जय श्री राम दोस्तों।